સીઆઈએસએફના છપ્પનમાં સ્થાપના દિવસ નિમિત્તે CISF દ્વારા સુરક્ષિત ત સુરક્ષિત ભારત થીમ પર સાયકલ યાત્રાનું સાત માર્ચના રોજ ગૃહ અને સહકાર મંત્રી અમિત શાહ દ્વારા વર્ચ્યુઅલી લીલી ઝંડી બતાવી પ્રસ્થાન કરાવવામાં આવ્યું હતું જેમાં એક ગ્રુપ ગુજરાતના કચ્છ લખપતથી અને બીજું ગ્રુપ પશ્ચિમ બંગાળના બખાડીથી સીઆઈએસએફના એકસો 125 કર્મચારીઓ જેમાં ચૌદ સાહસિક મહિલાઓએ ભાગ લીધો છે લખપતથી નીકળેલા સીઆઈએસએફના પંચોતેર કર્મચારીઓ અંકલેશ્વર ખાતે આવી પહોંચ્યા હતા આ સાયકલ યાત્રા શહેરના મુખ્ય માર્ગો ઉપર થઈ આંબોલી ગામ પાસે આવેલ સીઆઈએસએફ કેમ્પ ખાતે પહોંચી ટૂંકું રોકાણ કર્યું હતું બાદ યાત્રા અંકલેશ્વર હાંસોટ રોડ ઉપર તુલસી સ્ક્વેર પાસે દાંડી પથ ઉપર આવી પહોંચતા નિવાસી અધિક કલેક્ટર એનઆર ધાંધલ અંકલેશ્વરના પ્રાંત અધિકારી ભવદીપસિંહ જાડેજા મામલતદાર કરણસિંહ રાજપૂત નગરપાલિકાના ચીફ ઓફિસર કેશવ કોલળિયા અને સીઆઈએસએફ કમાન્ડર કૃતિકા નેગી સહિતના આગેવાનોએ ભવ્ય સ્વાગત કર્યું હતું અને ફ્લેગ ઓફ કરતા સાયકલ યાત્રા હાસોડ તરફ રવાના થઈ હતી કચ્છથી લઈને કન્યાકુમારી સુધીના કોસ્ટલ વિસ્તારમાં આ રેલી ફરી રહી છે અને લોકોમાં જનજાગૃતિ ફેલાવવાનું કાર્ય પણ કરી રહી છે कैंपस में है हम, हम आज यहाँ पे अपनी साइकिल रैली को लेकर आए हैं और मैं उस साइकिल रैली का इंचार्ज हूँ मेरा नाम बी एस प्रतिहार डिप्टी कमांडेंट सी आई है हमारी ये रैली जो है दिनांक सात तीन 2025 को लखपत कच्च से स्टार्ट हुई है जिसे माननीय गृह मंत्री जी द्वारा शुरुआत इसकी की गई है झंडा दिखा के लखपत से विभिन्न को तटीय क्षेत्रों से होते हुए जैसे कि नलिया मुंद्रा गांधी न, गांधी धाम आपका बड़ो वाड़ीनार भुज और आ, भावनगर और पोरबंदर से होते हुए दीव दीव से नार होते हुए और ये कल करेली में थी और करेली से आज यहाँ पे है और यहाँ से भी अभी निकलेगी और सूरत में शाम को इसका नाइट हॉल्ट है हमारी इस रैली का मकसद है जितने हमारे तटीय क्षेत्र हैं उनमें जो रहने वाली जनसंख्या है उसको तटीय क्षेत्र में होने वाले अपराध जैसे कि ड्रग्स स्मगलिंग और टेरिस्ट एक्टिविटी के संबंध में जागरूक करना तथा उन्हें बताना कि अगर वो इस, इस तरीके की किसी गतिविधि को नोटिस करते हैं तो वो किन किन सुरक्षा एजेंसी को संपर्क कर सके तथा वो क्या कर सकते हैं हाँ। और हमारी इस रैली का आदर्श वाक्य है सुरक्षित तट समृद्ध भारत हम अगर अपने तटों को सुरक्षित करेंगे तो हमारा देश और दिन दुगनी रात चौगनी गति से समृद्धि की ओर अग्रसर होगा हाँ ये हम पश्चिमी तट पे हैं और पश्चिमी तट से पे हम गुजरात दमन दीव महाराष्ट्र गोवा कर्नाटक केरल होते हुए कन्याकुमारी में हम एक अप्रैल को पहुंचेंगे इसी प्रकार से हमारी जो पूर्वी तट है उसमें भी बंगाल से रैली चल रही है हमारे साथ ही वो उड़ीसा बंगाल उड़ीसा होते हुए आंध्र प्रदेश पुदुचेरी तमिलनाडु में विवेकानंद रॉक मेमोरियल कन्याकुमारी में हम एक अप्रैल को दोनों रैलियां मिलेंगी हमारी इस रैली टोटल 125 में टोटल महिला सौ पच्चीस है और आ, हमें गुजरात की इस पावन धरा पे बहुत मान सम्मान मिला है तथा तो इस मान सम्मान ने हमें और हमारे जोश को दोगुना कर दिया है और हम इस मान सम्मान को ताउम्र याद रखेंगे और अभी हम हमारी जो साइकिल रैली है वह एक दिन और गुजरात में रहेगी सूरत में उसके बाद में दमन और दमन के पश्चात वह महाराष्ट्र में एंटर कर जाएगी यही आ, इस रैली के बारे में बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद जय जै भारत जय जय गरबी गुजरात धन्यवाद